हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। ये है यूनिट 1 का पार्ट 4। इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं नेचर ऑफ मैनेजमेंट। नेचर ऑफ मैनेजमेंट को हम 3 तरीके से डिवाइड करेंगे, एज एन आर्ट, साइंस और प्रोफेशन। तो हम मैनेजमेंट को अब साइंस के नज़रिए से देखेंगे कि मैनेजमेंट को हम साइंस बोल सकते हैं या नहीं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। साइंस साइंस क्या होती है? इट रेफर्स टू ए सिस्टमैटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज दैट एक्सप्लेन्स सर्टेन जनरल ट्रूथ्स। साइंस क्या होती है? हमारी सिस्टमेटिक बॉडी होती है नॉलेज की, जो जनरल ट्रुथ्स को एक्सप्लेन करती है। हमारे डे टू डे जो एक्टिविटीज़ होती हैं, उनमें जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं मेनली सब साइंस से रिलेटेड होती हैं। लाइक हमारे घर में दूध फट जाता है, तो दूध क्यों फटता है, इसका रीज़न, ये सब साइंस में आता है। टेस्टिंग ऑफ मैनेजमेंट एज ए साइंस। अब हम मैनेजमेंट को साइंस से कंपेयर करेंगे। सो फर्स्ट पॉइंट इज सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज। ऑर्गेनाइज्ड एंड सिस्टमेटिक स्टडी मटेरियल यूज टू एक्वायर द नॉलेज ऑफ साइंस। साइंस में क्या होता है? हमारी सिस्टमेटिक और ऑर्गेनाइज स्टडी मटेरियल अवेलेबल होते हैं, जैसे कि हमारी वेरियस बुक्स होती हैं साइंस की, जिनको पढ़कर हम साइंस के रिगार्डिंग जितनी भी नॉलेज लेनी हो वो ले सकते हैं। मैनेजमेंट इज ऑल्सो ए सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज बिकॉज इट हैज़ इट्स ओन theory and principles which are developed by the management experts after years of research. मैनेजमेंट भी क्या होती है? हमारी सिस्टमटाइज बॉडी ऑफ नॉलेज होती है। कैसे? क्योंकि मैनेजमेंट के भी थियोरीज एंड प्रिंसिपल्स होते हैं खुद के, बहुत से जो मैनेजमेंट के एक्सपर्ट्स होते हैं उनके द्वारा डेवलप किए जाते हैं बहुत रिसर्च के बाद। जैसे मैनेजमेंट के जो प्रिंसिपल्स बनाए जाते हैं वो पहले किसी भी कंडीशन में हम उनको अप्लाई करके देखते हैं, फिर अगर उनका पॉजिटिव इम्पैक्ट, कोई पॉजिटिव रिजल्ट निकल के आता है, देन उनको हम प्रिंसिपल्स बनाते हैं। So second point is principles based on experiments. Scientific principles are developed through observation and then tested through repeated experiments. जो साइंस के प्रिंसिपल्स हैं उनको कैसे डेवलप किया जाता है? पहले साइंटिस्ट उनको क्या करते हैं? इन्वायरमेंट के अंदर ऑब्जर्व करते हैं और देन रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू उनको टेस्ट किया जाता है, ये जानने के लिए कि वो सेम कंडीशन के अंदर अप्लाई होते हैं या नहीं, सेम उनका सेम रिजल्ट निकलते हैं या नहीं। The management principles are also developed through observation and tested, but since management deal with human beings and human behavior cannot be accurately predicted. ह्यूमन जो मैनेजमेंट होती है वो मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स भी क्या होते हैं? हमारे ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू डेवलप किए जाते हैं सेम साइंस की तरीके से। लेकिन क्या है, मैनेजमेंट हमारी किससे डील करती है? ह्यूमन बींग से, ह्यूमन एसेट से हमारी डील करती है और हमारे ह्यूमन बिहेवियर से डील करती है। लेकिन ह्यूमन का बिहेवियर हम जानते हैं कि एक्यूरेट नहीं होता, हम उसको प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, तो क्या होता है उसका सेम रिजल्ट नहीं निकल के आ सकता। हर एक कंडीशन के ऊपर वो डिपेंड करेगी, वेरी करेगी अलग अलग तरीके से। इसलिए क्या होता है, ये पॉइंट पार्शियली प्रेजेंट होता है हमारा, तो इसके अकॉर्डिंग हम क्या बोल सकते हैं कि पार्शियली प्रेजेंट है ये पॉइंट, हम इसके अकॉर्डिंग साइंस नहीं मान सकते, हाफ साइंस है। सो मैनेजमेंट कैन बी कॉल्ड एज इनएग्जैक्ट और अप्लाइड साइंस और सोशल साइंस। इसलिए मैनेजमेंट को क्या बोल सकते हैं हम? इनएग्जैक्ट, अप्लाइड और सोशल साइंस बोल सकते हैं, क्योंकि ये ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर डिपेंड करती है जो कि फिक्स नहीं होते। थर्ड पॉइंट इज यूनिवर्सल वैलिडिटी। साइंटिफिक प्रिंसिपल्स हैव यूनिवर्सल एप्लीकेशन एंड वैलिडिटी। जो साइंटिफिक प्रिंसिपल होते हैं वो हर जगह पे सेम अप्लाई किए जाते हैं, यूनिवर्सल होते हैं, मीन्स कि वो इंडिया में भी सेम होंगे और यूएसए में भी सेम होंगे। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कुछ और अप्लाई किया जा रहा है और यूएसए के अंदर कोई और प्रिंसिपल्स को अप्लाई करते हैं हम। मैनेजमेंट प्रिंसिपल आर नॉट एग्जैक्ट लाइक साइंटिफिक प्रिंसिपल्स। मैनेजमेंट के प्रिंसिपल होते हैं वो क्या होते हैं? एग्जैक्ट नहीं होते साइंस की तरह कि वो हर एक सिचुएशन में एक जैसे हम उनको अप्लाई करें। सो देयर एप्लीकेशन एंड यूज़ इज़ नॉट यूनिवर्सल। इसलिए क्या होता है, उनका यूज़ और एप्लीकेशन यूनिवर्सल नहीं होती। दे हैव टू बी मॉडिफाइड अकॉर्डिंग टू द गिवन सिचुएशन। उनको हम हर एक सिचुएशन के अंदर अलग अलग मॉडिफाई करके अप्लाई करते हैं। वो मैनेजर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसको कैसे अप्लाई करता है। फोर्थ पॉइंट इज एग्जैक्ट एंड रिजिड प्रिंसिपल्स। तो ये ऊपर वाला पॉइंट था, ये क्या होता है? ये प्रेजेंट नहीं होता हमारा मैनेजमेंट के अंदर, इसके अकॉर्डिंग हम साइंस नहीं बोल सकते मैनेजमेंट को। अब हम चलते हैं फोर्थ पॉइंट के ऊपर। फोर्थ पॉइंट इज एग्जैक्ट एंड rigid principles. Scientific principles are fixed and are not of flexible nature. साइंटिफिक प्रिंसिपल होते हैं, हम उनको फ्लेक्सिबल नेचर का नहीं बोल सकते। कैसे? कि हम उनको हर एक सिचुएशन के अंदर अलग अलग अपने चॉइस के अकॉर्डिंग हम उनको फ्लेक्सिबल करके अप्लाई नहीं कर सकते। वो जैसे हैं वैसे ही फिक्स्ड हैं, रिजिड नेचर के हैं, हम उनको सिचुएशन के अकॉर्डिंग फ्लेक्सिबल नहीं बना सकते। वाइल मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स आर ऑफ फ्लेक्सिबल नेचर। जो मैनेजमेंट के प्रिंसिपल होते हैं वो क्या होते हैं? फ्लेक्सिबल नेचर के होते हैं।
एंड कैन बी मॉडिफाइड बाय द मैनेजर हु आर यूजिंग देम, और मैनेजर के द्वारा वो क्या किए जा सकते हैं, मॉडिफाई किए जा सकते हैं हर एक सिचुएशन के अकॉर्डिंग कि किस सिचुएशन के अंदर कौन सा प्रिंसिपल अप्लाई करना है और वो किस वे में करना है. सो इन सब का कंक्लूजन क्या निकल के आता है, द मैनेजमेंट कैन नॉट बी ट्रीटेड एज ए परफेक्ट साइंस. तो मैनेजमेंट को हम क्या परफेक्ट साइंस नहीं बोल सकते. वो ऊपर बताया था ना कि मैनेजमेंट को इन एग्जैक्ट और अप्लाइड साइंस बोल सकते हैं, तो हम मैनेजमेंट को क्या नहीं बोल सकते, परफेक्ट साइंस नहीं बोल सकते. बट इट्स प्रिंसिपल्स आर सब्जेक्ट टू चेंज विद टाइम, सिचुएशंस एंड ह्यूमन नेचर. इट्स बेटर टू कॉल इट अप्लाइड साइंस और इनएग्जैक्ट साइंस. लेकिन उसके प्रिंसिपल्स क्या होते हैं, वो टाइम के अकॉर्डिंग हम उनको चेंज कर सकते हैं, सिचुएशन के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं और ह्यूमन नेचर के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं. इसलिए उसको बेटर क्या है कि हम अप्लाइड साइंस बोले, ना कि परफेक्ट साइंस. Ernest Dill has called management as a soft science because its principles are not very rigid. Ernest Dill ने क्या बोला कि जो हमारे मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स हैं उनको क्या बोला है, सॉफ्ट साइंस बोला है, क्योंकि हम उनको बार बार चेंज कर सकते हैं. हम जब भी चाहें उनको, किसी भी सिचुएशन के अंदर चाहें उनको हम चेंज कर सकते हैं, इसलिए वो रिजिड नहीं होते, इसलिए सॉफ्ट साइंस बोला गया.